इतना प्यारा मंकी। अरे ये मंकी यहाँ क्या कर रहा है? अरे इसके पीछे में तो इतने सारे टॉयज रखे हुए हैं। ये देखो बच्चों, टेडी बियर हैं, दो टेडी बियर और एक बड़ा सा डोरेमोन है। उसके पास क्या है? अरे ये तो एक डांसिंग बॉय दिख रहा है। और इसके साइड में क्या रखा हुआ है? अरे ये तो कितना प्यारा खरगोश है। ये देखो बच्चों, उसके पास तो टाई भी लगी हुई है। उसके पास ये क्या? ये तो एक प्यारा सा कछुआ है। अरे वाह! अरे बच्चों, लगता है आज ये लोग ABCD पढ़ने वाले हैं। चलो देखते हैं बच्चों, ये क्या है? अरे वाह! ये तो इतना अच्छा बोर्ड है जिसमें पूरा अल्फ़ाबेट्स हैं। अरे वाह बच्चों, आप लोगों को ABCD आती है कि नहीं? जल्दी से बताओ और इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाओ और वीडियो को लाइक करते जाओ। आओ, ये देखो बच्चों, कितने अच्छे अच्छे टॉयज़ हैं यहाँ पर। और इनके साथ में तो यहाँ एक बलून भी दिख रहा है। और क्या है, चलो देखते हैं आगे। अरे वाह, ये तो कितना अच्छा टेडी बेयर है बच्चों, ये देखो। और ये क्या, एक बड़े से टेडी बेयर के पास तो एक खरगोश भी है। वाह, वेरी नाइस। ये देखो बच्चों, अरे वाह, ये क्या, इतना बड़े टेडी के पास तो एक खरगोश भी रखा हुआ है। वाह बच्चों, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करते जाओ। और उसके बगल में भी एक रेड कलर का बलून है। देखो तो बच्चों, कितने प्यारे लग रहे हैं ये बलून के साथ में। और ये क्या, अरे वाह, ये तो इतना बड़ा सा मंकी है। ये देखो बच्चों, हम इस मंकी को ज़रा डांस करवाते हैं। ये देखो, इसकी लाइट चल रही है, अब ये डांस भी करने वाला है। ये देखो बच्चों, कैसे आवाज़ निकाल रहा है ये। अरे वाह! इसके बाद क्या है? इसके बाद तो ये अल्फ़ाबेट है। ये क्या है? ये देखो बच्चों, ये है A। और ये क्या है? ये है B। बच्चों, आपको ABCD तो आती ही होगी। आओ बच्चों, ये क्या है? ये तो एक हिरन है। कितना प्यारा हिरन है। उसके बाद क्या है? ये तो एक जिराफ है। कितना बड़ा जिराफ है बच्चों, देखो ये। और ये एक एलिफेंट है। कितना क्यूट सा एलिफेंट है। ये पता है किसे आवाज़ दे रहा है? अपने दोस्त मंकी को, क्योंकि ये मंकी भागे जा रहा है। किसके पास भाग रहा है? अरे उसके बाजू में तो एक ये भालू है। भालू क्यों डर रहा है? क्योंकि उसके पीछे क्यूट से हाथी की बात क्या है? अरे वाह, यहाँ तो एक बंदर है, वो तो देख के भाग रहा है। उसके बाद क्या है? ये तो एक छोटा सा भालू है। भालू भी कितना प्यारा लग रहा है। उसके पीछे देखो बच्चों, क्या है? अरे वाह, इतना क्यूट सा लॉयन। देखो तो ये कैसे हंस रहा है। उसके पीछे एक छोटा सा बंदर लटक रहा है। और ये सब क्या कर रहे हैं यहाँ पर? लगता है ये सब भी टॉयज़ खेलने आए हैं। उनके पास में ये देखो, इतना अच्छा हेलीकॉप्टर जो है, इसमें बैठ के ये सारे जानवर घूमने जाएंगे। और देखो बच्चों, यहाँ पर क्या है? ये तो एक सुपर बाइक है। कितनी प्यारी है। ये देखो, ये तो इस तरह से चलती है। और इसके पास क्या है? एक और रेड कलर की बाइक। तुम भी जाओ। भाग रही है अपने ऑटो के पीछे। ये देखो बच्चों, कितनी अच्छे से जा रही है ये ट्रेन। ये देखो, कितनी अच्छे से चल रही है, बिना ट्रैक के तो ये भागती जा रही है, मगर हमें इसे रोकना पड़ेगा। ये देखो बच्चों, कितने अच्छे से भाग रही है ये ट्रेन। वाह, वेरी नाइस। वाह, तुम अपनी जगह में वापस जाओ। ये देखो बच्चों, कैसे जा रही है ये तो हेलीकॉप्टर से टकरा गई। आओ, ये देखो बच्चों, ये सब कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं। आओ जरा देखिए ये डांसिंग बॉय कैसे डांस करता है। चलो भाई, करके दिखाओ। अरे वाह, देखो तो ये कैसे डांस कर रहा है। वाह, वेरी नाइस। अरे वाह, वाह वाह वाह, ओह माय गॉड, ये तो कितने अच्छे से डांस कर रहा है बच्चों। बस बस बस, तुम रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। अब हम दूसरे खिलौने को भी कुछ देखेंगे। अरे भाई, रुक क्यों नहीं जाती? इसके बाद क्या है? अरे ये तो बहुत प्यारा सा एक खरगोश है। देखें जरा ये कैसे डांस करता है। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये भी डांसिंग बॉय के जैसे डांस कर रहा है। ये देखो, वाह, वेरी नाइस। अरे वाह, अरे वाह, वेरी नाइस। वाह, कितना प्यारा लग रहा है ये बस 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 बस, तुम भी रुक जाओ भाई, तुम भी। अरे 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 अरे, रुक गया। अब
अब इसके बाद क्या है, अरे ये तो एक बी लग रही है, चलो हम ज़रा इसे भी चालू करके देख लेते हैं। तुम्हारा कहाँ है भाई बटन, ये देखो भाई ये चालू होगी। वाह, इसने तो अपने पंख भी हिलाना शुरू कर दिए हैं। वाह, देखो कितने प्यारे खिलौने हैं ये। वाह, वेरी नाइस। वाह, बस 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 बस। वाह, ये तो मुझे बहुत अच्छी लग रही है बच्चों। ये देखो बच्चों, ये इंजन कैसे अकेले भाग रहा है, ये अपने साथ डब्बों को नहीं ले जाना चाहता, मगर फिर भी देखो ये कितने फास्ट भाग रहा है। अरे वाह, ये देखो कितना प्यारी ट्रेन है, इसकी एक आंख तो बंद है। अरे वाह, देखो कैसे गुस्से में चल रही है ये ट्रेन, कहीं जाके रुक जाती है मगर फिर से चलने लगती है। अरे वाह, उसके बाद क्या है, अरे वाह इतनी प्यारी कार है इसके पास, इसे हम ट्रेन के बीच में रख देते हैं। और क्या है, अरे ये तो एक प्यारी सी बस है, इसे भी रख देते हैं। और क्या है, अरे ये तो सीएनजी ऑटो उल्टा पड़ा है, इसे भी हम ट्रेन के पास में रख देते हैं और ट्रेन के सबको चक्कर लगवाते हैं। ये देखो बच्चों, कितने अच्छे से ट्रेन चल रही है।